अगर आपको भी लगता है कि आने वाले समय में रोबोट हम पर राज करेंगे तो आप बिल्कुल सही है। रोबोट को बनाकर तैयार कर दिया है जिसमें हजारों नहीं लाखों लोगों की नौकरियां चली गई, क्योंकि चाइना ने अपने पेट्रोल पंप में लोगों को हटाकर कुछ इस तरह के रोबोट को रख दिया है जो कार आने पर अपने आप ही बिल्कुल इंसान की तरह तेल भरना स्टार्ट कर देते हैं। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे एक रोबोट ने 100% डेकोरेसी के साथ इस गाड़ी में तेल भर डाला। अभी ये स्लो काम करता है लेकिन आने वाले समय में तेज भी हो जाएगा। क्या आप इसे इंडिया में भी देखना चाहते हो? कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही दिलचस्प फैक्ट के लिए हमें फॉलो जरूर करें।